हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू इनो इलेक्ट्रॉनिक्स। आपने काफ़ी सारे हमारे प्रोजेक्ट्स देखे हैं हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। अब हमने एक नया प्रोजेक्ट बनाया है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग। रेन वाटर यहाँ पे कलेक्ट हो जाएगा। ये हमारे पास स्टोरेज टैंक है, इसके अंदर जो है पानी कलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद फिल्टर करने के बाद नीचे स्टोरेज टैंक में भेज देगा। स्टोरेज टैंक के अंदर हमारे पास लगा हुआ है इरिगेशन पंप, जो कि उस पानी को इरिगेट करेगा। पंप करने के बाद वो और फिल्ट्रेशन ब्लॉक में ले आएगा। फिल्ट्रेशन ब्लॉक इसको पानी को प्योर करने के बाद हमारा कलेक्ट हो जाएगा क्लीन ब्लॉक में। इसके अंदर जो भी पानी इरिगेट होएगा वो बिल्कुल साफ सुथरा पाया जाएगा। अब मैं आपको इसकी वर्किंग दिखाता हूँ। ये मैंने इसको पावर ऑन कर दिया। ये इंडिकेशन दे रहा है एलईडी के प्रोजेक्ट पावर ऑन हो चुका है एंड ये इंडिकेट करेगा कि इरिगेशन पंप एक्टिवेट हो चुका है। ये हमारे पास पानी है, मैं इसको इसके अंदर डाल रहा हूँ। हमारा इरिगेशन पंप एक्टिवेट हो चुका है। पानी साफ होने के बाद हमारा जो है यहाँ पे आ रहा है, आप देख सकते हैं पानी यहाँ पे पहुंच रहा है। जैसे ही हमारा पानी का लेवल कम हो जाएगा, इरिगेशन पंप डीएक्टिवेट हो जाएगा ऑटोमेटिकली और जो ये एलईडी है वो स्विच ऑफ हो जाएगी। पानी का एक लेवल बन गया है, पूरा ब्लॉक फिल हो चुका है, इरिगेशन पंप डीएक्टिवेट हो चुका है। जब पानी का ब्लॉक पूरा फिल हो जाएगा ऑटोमेटिकली इसके अंदर सेंसर्स हैं जिसके साथ जो पानी है सेंस करने के बाद लेवल को कट ऑफ कर देगा। तो ये था हमारा प्रोजेक्ट। Hope you like it. Thank you for watching. Please like and share it. Thanks a lot.